बच्चों, आज की क्लास में हम इस क्यूट से रैबिट के साथ पेट एनिमल्स के नाम याद करेंगे। काऊ, ओक्स, बफेलो, बुल, डॉग, कैट, रैट, व्हाइट माउस, रैबिट, मंकी, टोरटोइज, पिग, म्यूल, डंकी, स्क्विड, गोट, हैमस्टर, शिप, हॉर्स, कैमल, बैक्टीरियन कैमल, याक, बाइसन। बच्चों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय।